मिल जाए पुलिस वालों को यहाँ से जो शांतिपूर्वक बैठे हुए हैं उनको मार मार के अपने घरों से भगाया जा रहा कि नहीं भगाया जा रहा? ये बताइए, चुनाव से पहले भारतीय जनता पार्टी ने वादा किया था ना कि बताइए, जहाँ झुकी वही मकान का मोदी जी का वादा है, झूठा वादा है उनका। आज सब दिल्ली वाले देख ले